So hello guys, this is your boy Ride and you're watching to Ride Tube. So guys, I'm back with another video and ये वीडियो भी टर्बो व्हीसल के ऊपर होगी क्योंकि पिछली वीडियो पे बहुत अच्छा रिस्पांस मिला एंड काफ़ी लोगों ने पूछा कि हम इसको एक्टिवा में लगा सकते हैं कि नहीं, तो अभी वही चेक करेंगे। तो गाइस हम टर्बो व्हीसल को लगा तो सकते हैं बट मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप इसको लगाएं क्योंकि वही पुराने वाला सीन होगा कि आपका बैक प्रेशर जाएगा एग्जॉस्ट में, जिसकी वजह से आपका पिस्टन टूट सकता है और आपका इंजन सीज हो सकता है एक्टिवा का। सो गाइस अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा तो ऊपर आई बटन में वो आएगा, तो आप उसको देख लें, उसके बाद इस वीडियो पे आएँ। बाकी अब मैं आपको साउंड सुनाता हूँ कैसा आएगा। तो गाइस अब आवाज़ सुनते हैं कैसी आएगी टर्बो व्हीसल की। काफ़ी तेज साउंड होता है।